वेल्फेअर पार्टी ऑफ इंडिया चे उमेदवार जयित शेख यांच्या प्रचारार्थ मौलवीगंज येथे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर इलियास यांची जाहीर सभा मौलवीगंज भागात वेलफेअर पार्टी ऑफ इंडिया चे उमेदवार जैद शेख यांच्या प्रचारार्थ पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सय्यद कासिम रसूल इलियास यांची जाहीर सभा आयोजित करण्यात आली होती यावेळी त्यांनी शहरी नक्षलवादी इतर मुद्द्यांवर निरपराध मुस्लिम तरुण तुरुंगात खितपत पडले आहे तरीही काँग्रेस गप का असा सवाल करत संसदेत आपल्या हक्काचा वेलफेअर पक्षाचा प्रतिनिधी पाठवा असे आवाहन डॉक्टर सय्यद इलियास यांनी केले आहे मौलवीगंज भागात वेलफेअर पार्टी ऑफ इंडियाचे उमेदवार जैद शेखर यांच्या प्रचारार्थ पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सय्यद कासिम रसूल इलियास यांची जाहीर सभा संपन्न झाली यावेळेस डॉक्टर इलियास म्हणाले शाहीन बाग हत्याकांडासह शहरी नक्षलवादाच्या आरोपात आजही निरपराध तरुण दिल्लीच्या तुरुंगात खितपत पडले आहेत त्यावर काँग्रेस शिवसेनासह विरोधी पक्ष बोलायला तयार नाहीत तसेच दोन हजार एकोणीसावा एनआर कायद्या संदर्भात संसदेत चर्चा करण्यात आली त्यावेळी देखील काँग्रेसने विरोध केला नाही म्हणून भाजप आणि काँग्रेस दोघे एकच आहेत जर आपण वेलफेअर पार्टी ऑफ इंडिया चे उमेदवार जैद शेख यांना निवडून दिले तर आपले प्रश्न मार्गी लागतील संसदेत आपला बोलणारा माणूस असेल असे डॉक्टर इलियास यांनी सांगितले या सभेला कर्नाटक प्रदेशाध्यक्ष ताहिर हुसेन राष्ट्रीय अध्यक्ष सलीम शेख औरंगाबाद शहराध्यक्ष अमजद हुसैन उम्मीदवार जईद शेख माजी कादरी बाबू पिंजारी दिनेश विभांडिक सह मोटा संख्या नागरिक उपस्थित होते मुल्क में सत्ता परिवर्तन के लिए न्याय है हम व्यवस्था परिवर्तन करना चाहते हैं हम यहाँ के निधान को तो, हम यहाँ के सिस्टम को तो बदलना चाहते हैं ताकि ये जो बुनियादी सवाल खड़े है गरीबी भुख है भुखमरी है बेरोजगारी है यानी जाहरियत है ये जितने सवालत हैं के साथ जुर्म हो रहा है ये सवाल को हल करने के लिए इस निजाम को इस सिस्टम के अंदर बुनियादी तब्दीली लानी पड़ेगी जब तक के व्यवस्था परिवर्तन नहीं होगा सत्ता परिवर्तन तो पर दुण दुण की में कोई तरफ पड़ने वाला नहीं आज बीजेपी बैठा के कांग्रेस चले जाइए व्यवस्था में कोई तब्दीली वाकई नहीं होगी यही अडानी अंबानी जो थे पहले भी इनको कांग्रेस के माने में भी इन, इन, इनको सपोर्ट किया जाता था अब बीजेपी ने और आगे बढ़कर सपोर्ट करना शुरू कर दिया तो सत्ता में जब तक परीक्षा में परिवर्तन नहीं होगा बुनियादी सवालत जो हमारे वो हल होने वाले नहीं है वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया जो है तो, वो वो सत्ता परिवर्तन नहीं वो व्यवस्था परिवर्तन में यकीन रखती है आप एक आदमी को एक बार पार्लिमेंट भेज के देखिएगा आप आपके जितने बुनियादी सवाल है वहां हम पूरी ताकत से रखेंगे उठाएंगे बहस करवाएंगे डिबेट करेंगे पूरे देश के अंदर में और हम चाहेंगे कि हालात तब्दील हों अगर आप हालात को तब्दील करना चाहते हैं तो आइए एक बार ये फैसला कीजिए हिम्मत के साथ जरूरत के साथ कि नहीं हम ना कांग्रेस सपोर्ट करेंगे इस कॉन्स्टिट्यूसी में ना बीजेपी को सपोर्ट करेंगे हम वैष्णव पार्टी अपने नुमाइंदे दहेज साहब को और इनके सिलेंडर के निशान को वोट देकर यहां एक बार एक परिवर्तन एक तब्दीली लाकर देश के अंदर तब्दीली लाने का आगाज कर देंगे